ओके राज, बताओ। हमारे कंपनी में 7 कार थे, उनमें से 3 कार खराब हो गए। बताओ अब हमारे कंपनी में कितने कार बचे? 7 कार बचे हमारे कंपनी में। अरे यार, 7 कार में से 3 कार खराब हो जाएंगे तो 7 कार कैसे बचेंगे? अरे मालिक, 7 कार में से 3 कार खराब हो गया तो क्या खराब होने के बाद बाइक बन गया? है तो कार ही ना। चल बेटा, तेरा पगार डबल।